नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही अमेजिंग कफ सिरप के बारे में, जिसके बारे में आप सभी ने सुना होगा बिकॉज इसकी टीवी पर भी ऐड आती थी। बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में हम बात करेंगे। 2 दिन फॉर्म में आता है, ड्राई कफ सिरप की फॉर्म में आता है, ओवरऑल कफ फॉर्मूला के फॉर्म में आता है, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पाएंगे। बहुत बढ़िया रिजल्ट है इसका। आपको अगर खांसी हो रही है, इवन आपको बच्चा है उसके खांसी है या फिर आपके खांसी है, तो क्वांटिटी ऊपर नीचे करके आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत बढ़िया आपको रिजल्ट मिलने वाला है। अगर हम ओवरऑल डोज की बात करें तो दोस्तों, अगर आप अडल्ट हैं बोले तो